कल दिन में से पहाड़ों में हो रही है बारिश। आसमान में घना घुप बादल छा रखे हैं और साथ में ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है। तो मित्रों बारिश कल से कितनी हो रही है दिखाता हूँ मैं आपको। हमने यहाँ पर बाल्टी लगा रखे है ना, ये देखो ये फुल हो रखा है। ये भी रात भर जो चालू था कारू पड़ी हो रात भर सोना तो हटसा। ईजा ने आग जला दिया है सज्जड़ में, ये देखो नाश्ता बना पा। बादल छा रखे हैं। जीपा पीपना चौधरी की तरफ को पहुंच चुका हूं अपनी मल्ला वाखली। और यहाँ पर चाची जी, उसके बाद दूसरे चाची जी, उसके बाद चाचा जी यहाँ पर धूप का लुत्फ उठा रहे हैं और साथ में यहाँ पर शक्कर जला रखा है। ये देखो हम तो पाई अरे यार जो छाया भी बितियो किसानों लीजिए बिल्कुल हवा बंगला बमकर चल रही। हाँ सुमन आमो चला तब एक दिन आया जो रंग जो का लगो ठंडा खाज नहीं साहब। अच्छा आग जो तो हल। अच्छा हेलो मित्रों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, पहला प्रणाम मेरे से मित्रों। मेरा नाम है रवि नेगी मानिला, मैं हूं उत्तराखंड अल्मोड़ा सल्ट मानिला से। मित्रों आज व्लॉग की शुरुआत हो रही है 8:20 से। पहाड़ों का मौसम ठंडा हो चुका है क्योंकि कल दिन में से पहाड़ों में हो रही है बारिश। अभी भी जो मौसम है बारिश का बन रखा है। एक बार दिखाता हूँ मैं आपको पाराधार का सुंदर सा नज़ारा। आसमान में घना घुप बादल छा रखे हैं और साथ में ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है। ये देखो जबरदस्त हवा बहुत तेज चल रही है और ठंडा लग रहा है बहुत ज़्यादा। और ईजा भी सो के नहीं उठ रही है, अंदर ही है क्योंकि ठंडा हो रहा है। तो मित्रों बारिश कल से कितनी हो रही है दिखाता हूँ मैं आपको। हमने यहाँ पर बाल्टी लगा रखे है ना, ये देखो ये फुल हो रखा है। ये तो बारिश जो है अच्छी खासी हो गई है कल से। और कल रात को ओले भी गिर रहे थे, तो अभी हो रहा है ठंडा। तो अभी अब मैं चलता हूँ किचन में और बनाता हूँ पहाड़ी एनर्जी ड्रिंक चाय। अभी के लिए मैंने पहाड़ी एनर्जी ड्रिंक चाय तैयार कर दी है और साथ में लोटी में गर्म पानी है। तो ईजा को अंदर दे के आते हैं चाय और गर्म पानी। ये देखो ईजा को झाड़ा लग रहा है। ईजा नमस्कार। नमस्कार क्या हाल चाल है रे? अरे गट आमो चाले लो। अच्छा लाइने थे ना अच्छा लेनी तो देखो तो भी रात भर जो चालू था कारू पड़ी हो। अच्छा रात भर सोना तो हटसा। ओहो अच्छा तो आप मरचल जी कसो दा हम मरचली जी आप फागोता बुतिला। अच्छा ने देव ठीक होगा नहीं होय? हो जो ठीक होगा था। अच्छा गिल ना हुआ है हो ठीक। आज हनी था। अच्छा देव है। हो अच्छा अच्छा मौसम बन रहा है ना। हो ठीक ठीक चलो सही है। चाय की चीज़ के लिए और ठंडा हो रहा है तो क्या करें। वो तो बस दिया था। ठीक कोई बात नहीं। पहाड़ी एनर्जी ड्रिंक चाय की चुस्की मैं ले रहा हूँ और अभी अभी लाइट भी चली गई है और जो मौसम है बहुत डेंजर हो रखा है। ये देखो जीपा पीपना की तरफ से बारिश आ चुकी है। ये साथ में ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं। ये डोटियाल से बादल आ रहे हैं नीचे को। ये ठंडा लग रहा है बड़ा तकड़ा वाला आज तो। ओहो हाथ जो है ना वो ऐसे हो गए हैं ना, क्या बताऊँ। ऐसे चाय के गर्म गिलास में मैंने लगा रखे हैं तो कुछ असर नहीं हो रहा है। इतना ठंडा तो परसों भी नहीं हुआ था जब बर्फ़ गिरी थी हाथों में। हाँ जी मित्रों अभी के लिए ईजा ने आग जला दिया है सज्जड़ में, ये देखो ये। और अभी अब लाइट भी आ चुकी है। ये अब नाश्ता बना पा। अच्छा लेट आइए। अच्छा कहीं हमें कहीं जाना। अच्छा हमें कहीं जाना। ठीक मगर ठंडा बहुत हो रहा है ना। ठंडा बहुत हो रहा है। अच्छा तो अभी के लिए अब मैं नाश्ता पानी बनाता हूँ। तो हाँ जी मित्रों अभी मैंने नाश्ता कर दिया है तैयार। और ईजा बोलती है कि मेरे से रोटी नहीं खाई जाती है, तो ईजा के लिए और अपने लिए मैंने बना दिया है ओट्स। तो ओट्स भल लाଗୁଛି? मुझे भल लागु। सबके भल लागु। और रोट खाने नहीं माता रोट न लगे नहीं रोट खाए उमर भाई। अच्छा दांत नहीं साफ। ठीक
तो ईजा बोलती है ओट्स और जो दलिया होता है वो मेरे को भल लगता है बल कुछ होना जबरदस्त। तो अभी अब नाश्ता पानी करते हैं, ठंडा भी हो रहा है, ये गरम खावे जरा पेट सेकी और हैं ओए पेट सेकी और ठंडा रो बिहार खोट ठेणी में आ बिहार जामो जब आ बुढ़े हो गए दलदलाट पड़ू मो आ पेट हम जरा गरम ना जाला ता पेट सेकी जा एबा खा कसर टेस्ट बता जी गरम हनो बढ़िया रो बढ़िया। अच्छा ठीक बढ़िया ठीक एक नंबर गर्मा गर्म। हाँ जी मित्रों, अभी समय 11 बज चुके हैं और मेरा और ईजा का नाश्ता पानी हो चुका है। अभी के लिए बारिश चले गई है और धूप के दर्शन हो रहे हैं और मैं और ईजा पहुंच चुके हैं पारावड़ में मुर्गी और बतख चराने के लिए। ये तो ही दिवाल छक गई छे हगो पर जो आप अच्छा आपके मुझे घामता तुमसे हो न्यूहन करने जो हो आप। अच्छा अब आदि मुको जरा राह मिल गई। अच्छा ठीक मार से बताने हो बहने तो तुमची यहाँ पड़ल पै होने पड़ा अब के आज के भरौनी छ पहले सको कने ठीक बीबी पे जो घामो चारो हो सबकी। हाँ हम जैसे पुटाओ है ना। तो अभी के लिए मुर्गी और बतख चराए जा रहे हैं। ये झाड़ा कुछ रे मयर ओरे मैर। मित्रों अभी के लिए पाराधार का नज़ारा कुछ इस प्रकार से देखने को मिल रहा है। बादल छा रखे हैं झीपा पीपना चौधरी की तरफ को, उसके बाद बोरा बाखली बिरल गांव, दूसरा बिरल गांव और देसवाल बाखली और बंगारी गांव की तरफ को मौसम बढ़िया हो रखा है और जो मेरा मुर्गा है वो बांध दे रहा है ये। तो हाँ जी मित्रों, अभी मैं भ्रमण करते करते पहुंच चुका हूं अपनी मल्ला बाखली और यहाँ पर चाची जी, उसके बाद दूसरे चाची जी, उसके बाद चाचा जी यहाँ पर धूप का लुत्फ उठा रहे हैं और साथ में यहाँ पर शक्कर जला रखा है। ये देखो चाची जी नमस्कार। नमस्कार, क्या हाल चाल है? बस ठीक ठाक। अच्छा हम तो पाई है रे आज जो छाया भी बतियो। अच्छा आज जरा काम ला रहो। अच्छा अब किसानों जी सही हुए हैं? किसानों लीजिए बिल्कुल हो बगना बमकर चल रही। हाँ उन्हें दिन तो सही हो अच्छा यहाँ नहीं पढ़ है ना यहाँ नहीं पढ़। अच्छा कथा पढ़ना पर हमारी पने नहीं पढ़। अच्छा जो बहुत हो चलो बढ़िया। और अपनी दूसरी चाची जी बैठे हैं। चाची जी नमस्कार। नमस्कार। और ठंड को तो हम ठंडा भेटला आल घामला रोज। अच्छा ऍक्टिव्हिटी को जाडा मेरो वर्ष देगी छी। अच्छा मलखंदा रे वर्ष दे। हाँ घामा मागो और चूहे नाम से आऊँ चूहे नाम चला तब एक दिन आया जी पे आ लगी मेरे पर। अच्छा उनको कपड़ धारी। अच्छा बार टप टप हो हाँ पर आज उन्होंने परो उधर चाहे दिया दो। अच्छा कटो वाला को उधर धारो तो उधर में नियामो छी। अच्छा वो चूरी को बाद दिखाया मो हो पर वो दूसरा का धागे। हाँ काटे तो वो धार गाँव में वो चूरी हो। जानी ठीक हो मतलब आप जो सही हो गए। सही हो पर लहसुन प्याजल जी जरूर लग रहा आलू जी है ना वो जो हम ये जगनी कतकोला पैर धरो कतकोला के धरो बिल्कुल जो रंग जो अलग अलग बिल्कुल बिल्कुल जो हरो जब कतको बढ़िया रंग था रे नेचुरल छा है ना कतकोला पैर धरो हां बिल्कुल फिर दो रंग बिल्कुल अलग से दो क्या सुंदर देखो सही बात हमारी पने लहसुन प्याज है देसु कोनो डेढ़ बुतरो क्यों बुतरी हाँ क्या सुंदर हरनो बिल्कुल काव देखिए सही बात बिल्कुल ओली गुनो देना सही बात। हो और चाची जी बैठे हैं। चाची नमस्कार। नमस्कार। क्या हाल चाल है चाची जी? बस और सब ठीक ठाक। अच्छा और यहाँ तो नहीं पढ़ता जी हैं? यहाँ नहीं पढ़िया तो पढ़ो अच्छा हाँ आज रात ढोल गप हल पे नहीं हो यहाँ पढ़वे हुआ है ना ये वो खेती जमीनों हुआ है जहाँ हाँ मतलब जब बर्फ गिर जाती है ना जमीन भरपूर मात्रा में जल मिल जाता है। हाँ हाँ ये कुछ मर जानी ठंडे। हाँ सही बात। 15 साल बढ़ने जा मैं। हाँ जब तो गर्मी है तो दिक्कत है। सही बात बिल्कुल बिल्कुल जी। और ठंड को तो हो जाए जी ठंड खाज नहीं साहब। अच्छा आप जो तो हॉल अच्छा ठीक। और यहाँ पर शक्कर रखा है शक्करिए
ती रात भर ने सगळं जगीची आला राजीबा बलखन धाय तो बुढ़ापा में आग तामड़ जोड़ ली हो यार पठा जाम अच्छा गड़गड़ाहट पड़ना है इसके एक दिन रह जाई दीदी मु काम हो अच्छा दिंग लगाइया तला थरथराट पड़ो हाँ बिल्कुल खोटा रड़पट रड़पट आजी वो खतर गुदर लागी लुटे आगे आज लागी पण जकनी आप खोटा हाँ अच्छा अच्छा चलो सही है बढ़िया है हाँ और यह तो था कि यह दी दिन झाड़ू में बानरोर भल मदद दी हमको हैं बहाना नहीं आए हाँ आता को मेरा ये साल हमर इधे बिरवे इजला है मला में साल है बानर जसे की हगे पण उंची को खोट बालची पे तो जसली बाजी में होय पार जमा गोई बानर खदेड़ू हो पार बीज गो कुत को तो आ इदके वर्ष जगई होय यहाँ के हिट तो हिट हे नाखोना हिट हिटो तुम ले तो असली बाजी लगा मला गोय ठगनी में भुर्जी लगी पार जमा फंता भा होय होय कड़फरी होय सही बात फिर दोबारा आए इधर पजा आताप आप धिंगड़ तताय वर्ष के सही बात आप पजे काव चल फिर बानर रहती है जी जी गए ना जी और कशी है ये बानरुल बिल्कुल हो तो अभी के लिए बढ़िया सा धूप भी लगी है और साथ में यहाँ पर शक्कर भी जला रखा है ये देखो भाई आग तो अपना अलगम अच्छा नहीं से हाँ पे आगे फटात बिल्कुल हमार रड़पट सही बात चलो ठीक चले हैं भात बनाओ भात खाओ ठीक है हाँ तो अभी के लिए अब घर के लिए होते हैं रवाना मल्ला वाखली का भ्रमण हो चुका है तो हाँ जी मित्रों अभी मैं मल्ला वाखली का भ्रमण करके आ चुका हूँ और साथ में दूध भी आ चुका है ग्राम सभा डढोली के डढोली तोक से पहुँच चुका हूँ घर पे और ईजे यहाँ पर बैठ रखी है कि हमसे घाम तातम से भात बन कुछ है क्या भात पानी में भूल लग के चावल छना भात क्या बना लो चावल लिया तो अभी के लिए करते हैं दोपहरी का भोजन अभी के लिए ईजा ने दोपहरी का भोजन कर दिया है तैयार और अभी मैं पहुंच चुका हूं अपने बगीचे में टबकी ढूंढने के लिए अर्थात सलाद के तलाश में ये देखो ऑर्गेनिक मूली ये देखो जबरदस्त तो अब सलाद बनाते हैं ये देखो ऑर्गेनिक मूली का हाँ जी मित्रों अभी समय 1:40 हो चुका है तो अभी ईजा ने कर दिया है दोपहरी का भोजन तैयार और दोपहरी का भोजन हम अपने आंगन में कर रहे हैं गुनगुनी धूप में और ईजा ने दोपहरी के भोजन में क्या बना रखा है दिखाते हैं आपको सबसे पहले एक लोटी गुनगुना जल उसके बाद पहाड़ी ऑर्गेनिक आलू की खिचवाड़ी है और साथ में भात है उसके बाद ऑर्गेनिक मूली का सलाद पहाड़ी नमक के साथ ये जबरदस्त पहाड़ी रेसिपी तो अभी शुरुआत करते हैं दोपहरी की भोजन की हाय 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 जबरदस्त ये एक नंबर स्वाद जबरदस्त तो अभी करते हैं दोपहरी का भोजन हाँ जी मित्रों अभी समय 2 बज चुके हैं तो मेरा दोपहरी का भोजन हो चुका है ईजा आराम से अभी दोपहरी का भोजन कर रही है ये देखो घामत आती भल्ला में ही है हाँ माँ की धूप अच्छी लग रही है और अभी हल्का सा झीमार मार्केट के समीप बादल देखने को मिल रहे हैं दिखाता हूँ मैं आपको ये देखो झीमार मार्केट के समीप खदड़ कुदड़ लग गए हैं अर्थात बादल लगे हैं तो फिलहाल अभी के लिए मौसम जो है बढ़िया हो चुका है तो अभी लाइट जो है आ चुकी है तो अभी मैं भी अब ब्लॉग की एडिटिंग करता हूं और फिलहाल आज के ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड तो कैसा लगा ब्लॉग अगर पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करें अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलता हूं बहुत जल्द नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक के लिए नमस्कार पैराक प्रणाम मेर्सियो